अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं सब लोग। तो सबसे पहले आप लोगों को दोस्तों खुश आमदीद चैनल में वापस आने के लिए। और वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप लोगों को मेरी थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन दे दूँ। जो आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है, आपको टाइटल से भी अंदाज़ा हो चुका होगा कि वो एक कार के बारे में है। और इस कार की जो कॉपी है ये स्पोर्ट कार है और इसकी दुनिया की सबसे बेहतरीन स्पोर्ट्स कार में ये मानी जाती है। इसकी क्या वजह है, ये दुनिया की सबसे बेहतरीन स्पोर्ट्स की शेप क्या है, इसमें इसका इंटीरियर एक्सटीरियर मटेरियल कौन सा है, इसमें इंजन कितने हॉर्स पावर का है, इसकी प्राइस क्या है, हर चीज़ जो है आपके जो माइंड में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो इस वीडियो में इसका आपको आंसर मिलेगा। और इससे इंशाल्लाह आपको जो टाइम है आपका वो शॉर्ट वीडियो होगी और इंशाल्लाह आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर, वहाँ पर जाके मैं आपको तफसील से बताता हूँ। और इंशाल्लाह आपको अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा इसके अलावा भी तो आप उससे कॉन्टैक्ट करके डिस्क्रिप्शन में आपको सोर्स दिया होगा, उससे आप उससे पूछ सकते हैं। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो दोस्तों यहाँ पर अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो बेस्ट स्पोर्ट्स कार जो है वो हम यहाँ पर सर्च करेंगे। बस स्पोर्ट कार और स्पोर्ट कार्स हमने सर्च करनी है। Chevrolet Corvette ये सबसे पहले नंबर पे आई है। तो सबसे पहले इसकी जो है वो हम Chevrolet Corvette, ये जो है इसकी शेप जो है वो काफ़ी खूबसूरत है। ये आपके सामने इसकी शेप है। तो जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। 2023 का मॉडल है, ये 2023 में रिलीज़ होने वाली कार है ये आपके सामने। और इसका जो कंपनी का निशान है वो आपके सामने आ रहा है। तो शेवरोलेट का जो है वो बहुत ही कह लें कि बड़े ही अच्छे पुराने दौर से चलती आ रही है। देखिएगा आपके सामने ये दिखा रहे हैं। खैर इसकी जो MSRP है वो 64,000 से स्टार्ट है। और एट होम ऑन वर्ल्ड स्टेज 2.9 सेकेंड्स में 0 to 60 टाइम्स इसमें रहती है। 194 टू ट्रैक स्पीड। हाईलाइट की अगर हम स्पेक्स की बात करें तो स्पेक्स जो है वो बहुत महंगी होती है गाड़ी में। तो हम स्पेक्स की तरफ चलते हैं, देखते हैं कि इस गाड़ी के स्पेक्स क्या हैं, क्योंकि स्पोर्ट्स कार में स्पेक्स भी काफ़ी इम्पोर्टेंस रखते हैं। फिल्टर 2-3 टर्म्स 1 लीटर 1L 2LD है, 2LD है, 3LD है। इसकी प्राइसेस जो है वो डिफरेंट है। प्राइसेस का भी आपको यहाँ से इसको पता चल चुका होगा कि जो इसकी कंपनी की प्राइस हैं। शो स्टैंडर्ड फर्स्ट जी, इसमें यहाँ पर जो है मैसेज लिखना पड़ेगा। 6.2 VA स्टैंडर्ड्स में मौजूद है हमारे पास यहाँ पर। इसके अलावा अगर इसके डिटेल्स जो है ये मैं आपको स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप इसको स्टॉप करके भी देख सकते हैं। स्टार्ट इंटीरियर ट्रिम पैकेज इसमें मौजूद है। एक्सटीरियर इंटीरियर की बात करें, अगर इंटीरियर की बात करें तो हमारे पास जो सब चीज़ें अवेलेबल हैं, ऑरेंज सीट बेल्ट होल्डर इसमें अवेलेबल होगा। इसके अलावा ब्लैक सीट बेल्ट कलर्स में स्टैंडर्ड अवेलेबल होगा। और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं यहाँ पर हमें दिखाई गई हैं। 8-वे पावर ड्राइवर सीट, 8-वे पावर पैसेंजर सीट इसमें मौजूद है। खैर इसकी जो स्पेसिफिकेशंस की तो बात हो, इसमें जो है हम ये क्या ये अभी कोई पेज पे भूल गया है। भाई ऐसे नहीं चाहिए हमको, कोई पीछे करो ज़रा इसको। खैर इसमें जो है हम इसकी यहाँ से कुछ तस्वीरें ही देखते हैं। आपको इसके इंजन की स्पेसिफिकेशन जो है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ।
जिसका जो इंजन है वो 6.2L है और 5.5L 6 इसमें सीसी का नहीं बताया गया, हॉर्स पावर का बताया गया है, वो 495 हॉर्स पावर तक जाता है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी अच्छा समझ आ चुकी होगी गाड़ी के बारे में, केस की फेस आप कैसे पैसे के वाले से हमसे डिस्कस किया। कल की वीडियो को इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपको और दे सकता हूँ।